तो गाइस अभी टाइम हो रखा है रात के 2:30 बज रखे हैं और मुझे आपको दिखाना है कि पुच्चू सोती कैसे है। तो आप इसको देखिए एक बार, ये इसकी रजाई है और इसे देखिए, इसके खर्राटे सुनिए कैसे सोती है ये। देखिए कैसे सो रही है आराम से, कितनी प्यारी लग रही है। देखो गाइस, ये अपनी शिप के साथ ऐसे सो रही है, भेड़ के साथ। कितनी क्यूट लग रही है। और ये खर्राटे सुनिए इसके।